हेलो दोस्तों, आपको स्वागत है हमारी छोटी सी चैनल में। दोस्तों, आप देख सकते हो मैं नहाने के लिए नदी की तरफ जा रहा हूँ। नदी का नज़ारा थोड़ा देखिए कितना अच्छा है। मैं काम करने गया था, काम करके आकर मैं नहाने के लिए जा रहा हूँ। टाइम पकाबकी 2 बज गया है। मेरा हालत देखो कितना मिट्टी लगा हुआ है। मैं काम करके आकर मैं जा रहा हूँ नहाने के लिए। हमारा नदी देखो छोटा सा है, बहुत पानी भरा हुआ है। मैं जल्दी से नहा लेता हूँ। नदी का नज़ारा देखो जंगल का बहुत अच्छा है। मैं जल्दी से नहा लेता हूँ। बहुत पानी भी है। मेरा हालत देखो बहुत मिट्टी लगा हुआ है, बहुत मिट्टी लगा हुआ है। मैं जल्दी नहा लेता हूँ और मेरा कपड़े को धो लेता हूँ मैं जल्दी। ते काचबो हेला कहाँ ते काचलू आज जल्दी से मैं नहा लेता हूँ। नदी की तरफ जा रहा हूँ मैं छलांग मारने के लिए। गोटा पूरा इतनी पाखे ना बोल गोटा गोड़ देखबे गोड़ ई पानी के गाछी जानी छु ना बो ए सुन तो बुड़ी जो छे जे पानी के गाछी जानी छु बचाओ ई पानी के गाछी जानी छु के भैंस गाछी तू भैंस है भैंस है मुई गोड़ गोड़ पैन पूरा हल्दिया है ऐसे देख बो देखो बुड़ी गली ओए केते गड़ा छे देख मारो उहले नहीं जो छे हेला हमार चड्डी मैंने वाला के देखी बार उठो केना देगुआ देखो एखन तार पाली है गाधोहार लगी देखो पहरी नहीं जाने बुढ़ी जैसी छुआते है ये बालों को गाधु से देखो पहरी नहीं जाने देखो सिंगेन पको देखो पुहरिया टाइटा रात मास पर गाधु से थोड़ी थी पानी डुबकी गला हो नाके पानी एंदा साबुन माखु छे देखो एटा डेटॉल साबुन है कि काहे साबुन है वो कोयलो साबुन परे फर्स्ट टाइम सुनो छे कोयलो साबुन तो हमर आड़े अच्छे कि नहीं कमेंट रे बताओ कोयलो साबुन दुकान पे मिलसी कि नहीं। देखो साबुन माखी भी नहीं जाने तेल आनी छे देखो डाबर अमला तेल हमारे गाँव रजुरिया है ना देखो
Lah kete uche na kete kan. Nyawa boleh tikan. Iya. Igal teh. Ber. Pacal kara kena ada. Ania hina तो बेर आता बेटा है कि